खाओ कि तुम आज के बाद दारू नहीं पियोगे, कसम खाओ। मैं तुम्हारी कसम नहीं खा सकता। क्यों? क्योंकि मैं दारू पिए बिना रोमांटिक नहीं हो सकता। ठीक है फिर कभी कभी पी लिया कर। मजा आएगा ना। ठीक है ना बेबी। वैसे एक बात बोलूं, हाँ अभी पी सकता हूँ क्या? प्यारी समझ गई। ठीक है जल्दी जाओ, जल्दी से पी के आना। और सुनो, फुल पी के आना, फुल। तड़प ये है ना।